अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। इस वक्त हम लोग मौजूद हैं बैरिया टाउन में। एक साइट शुरू की थी बैरिया ऑर्चर्ड के अंदर, और ये 212H इसका साइट का नंबर है। और इसकी कंस्ट्रक्शन ज़रा थोड़ी सी स्लो ही चल रही है। उसमें प्रॉब्लम ये है कि हमारे एंड के ऊपर प्रॉब्लम नहीं है, और जो हमारे जिस बंदे का ठेका है, जिसका ये घर बन रहा है, उस बंदे ने एक्चुअली इनकी थोड़ा पेमेंट का इशू था, तो इस वजह से इसकी थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन स्लो चल रही है। ग्रेजुअली जैसे उनको पेमेंट आ रही थी तो वो इस तरीके से पेमेंट कर रहे हैं, तो उसी तरीके से काम चल रहा है। तो आज हमारा ये सेकंड लेंटर के ऊपर हम लोग पहुंच चुके हुए हैं, और सेकंड लेंटर जो है बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अंदर फर्स्ट लेंटर में कुछ छोटी मोटी कोताहियाँ चल जाती हैं, सेकंड लेंटर के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ों को गौर करना पड़ता है, देखना पड़ता है। तो आज मैं कुछ की पॉइंट्स के बारे में जिक्र करूंगा जो सेकंड लेंटर के अंदर आपको लाजमी देखने चाहिए, कंसिडर करने चाहिए। क्योंकि इसके ऊपर एक तो ममटी आनी होती है, ममटी एक फाइनल फ्लोर होता है। तो इसके अंदर सबसे पहले तो हम लोग इसके लेवल्स को चेक करते हैं कि शटरिंग जो की है वो पूरे लेवल के अंदर की है, क्योंकि ये फाइनल स्टेज होती है। इसके ऊपर सिर्फ इसके अब टाइल लगनी है या पत्थर लगना है फाइनल, जिस वक्त इसकी फिनिशिंग करनी है। तो सबसे पहले तो शटरिंग लगाने के बाद हम लोग इसकी ये चीज़ इसकी चेक करते हैं कि ये इसका लेवल ठीक है। लेवल के लिए मैंने इसको पूरा चेक किया है, दोनों साइडों के ऊपर ईंटें रख के लेवल रख के हैंड लेवल के साथ हम लोगों ने इसका लेवल चेक किया। उसके बाद इसके ऊपर सरिया बांधा है। सरिये का जो बैरियर की रिक्वायरमेंट थी, बैरियर के ड्राइंग के मुताबिक हम लोगों ने इसके ऊपर सरिया बांधा है। और इसकी स्टील के ऊपर जो हम लोगों ने इसका, एक तो ये स्पेसर बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। ये स्पेसर, इसको पंजाबी के अंदर एक तो स्पेसर इसका ये बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। नीचे से आपको स्पेसर रखना पड़ता है, जो नीचे आपका बेसिक जो फाउंडेशन होती है, जो जाल होता है, इसको थोड़ा सा उठाने के लिए, ताकि इसका पर्पज़ ये होता है कि कंक्रीट इसके नीचे अच्छे तरीके से कंक्रीट इसके नीचे भी आ जाए, और सरिया किसी भी जगह से आपको छत का नज़र ना आए। और उसकी पूरी कवरिंग होनी चाहिए। वो तकरीबन पौनी इंच का या 1 इंच का हम लोग मार्बल के जो है ना वो गट्टियाँ रख के इसको, वो स्पेसर इसको प्रोवाइड करते हैं, ताकि इसकी ये चीज़ नीचे से सरिया भी ना नज़र आए, और सरिया इसके सेंटर के अंदर हो तो उसकी ज़्यादा अच्छी ग्रिप बन जाती है। इस वजह से वो स्पेसर इसके अंदर देने लाजमी है। तो वो स्पेसर हम लोगों ने कुछ जगह के ऊपर रख दिए हैं, और कुछ जगह के ऊपर स्पेसर जो है वो सुबह इसका लेंटर पोर करने से पहले हम लोग कर देंगे। इस वक्त जो इनके बिल्डिंग इंस्पेक्टर थे बैरिया के, वो आके इसको इंस्पेक्शन करके छत को चेक करके जा चुके हुए हैं, और उनकी तरफ से हमें पास मिल चुका हुआ है। बैरिया में ज़रा थोड़ा सा प्रोसीजर मुश्किल है। यहाँ पे आपको पहले इनको चेक करवाना पड़ता है कि सरिया ड्राइंग के मुताबिक इन्होंने डाला है, और फिर उसके बाद हम लोग इसकी पोरिंग कर सकते हैं। और मशीन तभी अंदर आती है जिस वक्त इसका आपको एनओसी मिल जाता है बैरिया की तरफ से। तो इसका एनओसी बैरिया की तरफ से मिल चुका हुआ है, और एनओसी इसका लेने के बाद हम लोगों की सुबह तैयारी है इसकी। दूसरा जो इसके स्पेसर सेकंड नंबर के ऊपर आते हैं, ये आते हैं जो डबल जाल ऊपर होता है। डबल जाल बेसिकली होता है जिस जगह के ऊपर लोड बेयरिंग दीवारें आनी होती हैं, लोड बेयरिंग दीवारों के ऊपर डबल जाल आता है। डबल जाल के लिए, उसके लिए ज़रूरी होता है कि वो जहाँ पे दीवार का वज़न आना है, वो वहाँ से दरमियान से तो वो कोई लिफ्ट ना जाए या नीचे से बैठ ना जाए, जिस वजह से हम लोग ये इसको डबल लगाते हैं। और इस वक्त आप ये देखें, इसके ऊपर हम लोग डबल जाल जिस वक्त लगाते हैं, तो ये वाली, इसको हम लोग पंजाबी में तो इनको घोड़ियाँ कहते हैं। बेसिकली ये स्पेसर ही होते हैं। ये बनाने का इसका मकसद ये होता है कि ये ऊपर वाले जाल को और नीचे वाले जाल को डिफरेंस रखे, और ये को आपकी जो इस वक्त इसकी पोरिंग होनी है 5.5 इंच की, 6 इंच की इसके ऊपर कंक्रीट पोरिंग होनी है, तो ये इसके अंदर कवर हो जाएगा। और ये स्पेसर इसका कायम रखने के लिए हम लोग एक तो इसका ये वाले जो घोड़ियाँ इसको कहते हैं ये पंजाबी के अंदर, ये इसके नीचे रख देते हैं, ताकि ऊपर वाला जाल तो जो कि डबल जाल है, और नीचे वाले जाल जो है, ये दोनों आपस में मिक्स ना हो और सरिया जुड़े ना। एक तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, ये चीज़ हमने देखनी होती है। फिर उसके बाद जिस वक्त ये लेंटर इसके अंदर ये साइडों के ऊपर डावल छोड़े हैं ऊपर, अक्सर आपने देखा होगा कि जो दीवार होती है, ये जो आपकी पैरापिट वाल होती है, इसको पैरापिट वाल की ये डावल है, पैरापिट वाल के अंदर क्रैक आ जाता है। मोस्टली घरों के अंदर पैरापिट वाल के अंदर क्रैक आ जाता है। उसकी रीज़न यही होती है कि इस क्रैक के जिस वक्त वो गर्मियों में थोड़ा सा फैलता है स्टील, और सर्दियों में सिकुड़ता है, तो वो एक सीज़न गुजरने के बाद जिस वक्त छत थोड़ी सी अपनी एडजस्टमेंट करती है, तो ऑटोमेटिकली उसके अंदर एक वो त्रेड़ आ जाती है, एक उसके अंदर दराड़ आ जाती है। उस दराड़ को कवर करने के लिए बेसिकली ये डावल्स लगाए जाते हैं। इन डावल्स का हम लोग इनको दो तरीक़ों से यूटिलाइज़ करते हैं। इसके अंदर एक तो इसकी पोरिंग के अंदर इसको हम लोग दरमियान में ये जगह छोड़ देंगे, और जगह के ऊपर जो है दरमियान में इसकी कंक्रीट भर देंगे सरिये के साथ, जहाँ-जहाँ पे सरिया है, और साइडों के ऊपर इसके ईंटें आ जाएँगी, और ईंटें आके ये आपकी पैरापिट वॉल बन जाती है। सेकंडली, अगर कोई ज़्यादा आप उसके बारे में मुहतात होना चाहते हैं, तो इसको फिर हम लोगों ने ये इस वजह से छोड़ दिया है कि इसकी, अगर आप टोटल इसको कंक्रीट की भी पैरापिट बनाना चाहते हैं, ये चूँकि 2.5-3 फुट के ऊपर जो है ना, ये कम से कम होनी चाहिए आपकी पैरापिट वॉल। तो वो 2.5-3 फुट की जिस वक़्त आप पोरिंग करते हैं,
तो पोरिंग करने के बाद जो है ये आपकी क्लीयरेंस जो है ना तकरीबन आपकी 2-2.5 फुट की क्लीयरेंस बन जाती है। तो इतनी का आप उसको कंक्रीट की भी फिल कर लेते हैं। ये चारों साइडों के ऊपर छोड़ी जाती है, ख़ास तौर के ऊपर जिस जगह के ऊपर ऊपर लोड नहीं आना। जिस जगह पे ममटी आ जानी है वो तो ऑटोमेटिकली छत आ जानी है, लोड आ जाना होता है, तो इस वजह से ममटी वाली जगह पे ज़रूरी नहीं होता। बाकी जगह के ऊपर ही हम लोगों ने डावल छोड़ दी है। तो ये दूसरी चीज़ है इसकी जो इम्पोर्टेंट देखने वाली है। फिर इसकी जो इलेक्ट्रिसिटी की आपको ये देख रहे हैं, हम लोगों ने पाइपिंग शाइपिंग की है, फ़ैन बक्से रखे हैं, पाइप शाइप लगा के लाइटों के कनेक्शन दिए हैं। यहीं से फिर सीलिंग जिस वक्त होगी तो उसके अंदर लाइटें चली जाएंगी। तो इसका जो मेन चीज़ चेक करने वाली होती है कि इसके फ़ैन बॉक्सेस जो हैं वो सेंटर के अंदर आ रहे हैं रूम के, ठीक है, या जिस साइड के ऊपर आपका बेड आना है उस साइड के ऊपर जो मेरी ज़्यादा कोशिश ये होती है कि जिस साइड पे आपका बेड आना है थोड़ा सा 1-2 फुट ड्राइंग से बेशक हट के भी आप फ़ैन बक्सा रख दें, लेकिन आपका बेड के ऊपर जो है वो उसका ज़्यादा हवा आनी चाहिए। इस वजह से फ़ैन बक्से को मैं थोड़ा सा बेड वाली साइड के ऊपर ज़्यादा रखवाता होता हूँ। तो उसके मुताबिक ये ऊपर 3 बेडरूम है, तो तीनों बेडरूम के अंदर ये फ़ैन बक्से रखवा दिए हुए हैं। फिर उसके बाद एक आपको लास्ट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये चीज़ बड़ी इम्पोर्टेंट है। ये हम लोगों ने 2 इंच के ये पाइप छोड़े हैं। ये पाइप बेसिकली ये जो 2 इंच वाले पाइप छोड़े हैं ये एसी की कंड्यूटिंग के पाइप हैं। एसीओं के ये वाले पाइप अगर आप ना छोड़ें तो आपको आउटडोर यूनिट लगाना पड़ता है बाहर वाली अपनी डेड वॉल के ऊपर, या आपको जो उसकी साइडों के अंदर गली बनती है, गली के अंदर ये आपको पाइप लगाना पड़ता है, आउटडोर यूनिट लगाने पड़ते हैं। उसका होता ये है कि कभी भी आपको जिस वक़्त उसकी आपने सर्विसेज़ करनी है, मेंटेनेंस करनी है आउटडोर यूनिट की, तो वो फिर इतनी लंबी सीढ़ी लेके आना और इतनी ऊपर हाइट के ऊपर काम करना मुश्किल होता है। तो ये इस वजह से छोड़ दिए हैं कि इस जगह के ऊपर जस्ट ऊपर पाइप निकलेंगे और पाइप निकल के ये आपकी छत के ऊपर आउटडोर यूनिट आ जाएगा, और इंडोर यूनिट जो है वो सारे आपके अंदर लगे होते हैं। तो आउटडोर यूनिट सारे मैं अपनी साइटों के ऊपर छत के ऊपर लेके आता हूँ ताकि उसकी मेंटेनेंस करने के लिए आपको आसानी हो और आपको बाहर से स्पेशल सीढ़ी ना लेके आनी पड़े। सर्विस करवानी है आपने साल के बाद, या आपने इसको वैसे कभी कोई प्रॉब्लम हो गई है एसी के अंदर, तो वो करवाने के लिए आपको सीढ़ी ना लेके आनी पड़े, और इसी के ऊपर से पाइप अंदर से निकल आते हैं और पाइपों के ऊपर यहाँ से आपके आउटडोर फिट करने के बाद आप इजीली इसको यूनिट अपना इंस्टॉल भी कर सकते हैं और उनकी फिटिंग कर सकते हैं। और इसकी जो मिनिमम थिकनेस होती है 5.5 इंच से लेके 6 इंच तक इसकी स्लैब की पोरिंग की थिकनेस होती है। तो उसके अलावा ये पैरापिट वाल का आपको बता दिया है, जो कुछ दरमियान में जहाँ जहाँ पे बीमों की ज़रूरत है, ख़ास तौर के ऊपर जिस जगह के ऊपर ये पीछे मैं एक आपको एरिया दिखाता हूँ, ये हम लोगों ने डबल यहाँ पे बीम रखे हैं। रीज़न इसकी ये है कि यहाँ पे ऊपर वाटर टैंक आना है। ये बड़े बीम डाले हैं। बीम बेसिकली डालने का मकसद ये होता है कि अगर दीवार के ऊपर दीवार ना आ रही हो तो आपका ये बीम डाल देते हैं, बीम लोड बेयरिंग कर लेता है और वो आपकी साइडों वाली जो 9 इंच वाली दीवार लोड बेयरिंग होती है उनके ऊपर लोड ले जाता है। ये बेसिकली डबल बीम देने का मकसद यहाँ पे ये है कि इस जगह के ऊपर आपकी पानी वाली टैंकी आ रही है तो टैंकी का जो लोड होता है वो आपका इस जगह के ऊपर आ जाएगा, और इस तरीके से ये इसकी सारी इस वक्त जो है ना जैसे आपको दिखा रहे हैं कि इसकी पोरिंग की हमारी तैयारी है। इंशाल्लाह सुबह इसकी कंक्रीट पोर करते हैं, कुछ कोशिश करेंगे कि सुबह भी चक्कर लगा के आपको पोरिंग के टाइम के ऊपर भी इसकी कुछ वीडियोस आपको शेयर कर सकें। तो ये हमारा जी कंस्ट्रक्शन का जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसके बारे में आपको ब्रीफिंग दे दी है। तो किसी आपने घर बनवाना चाहते हैं या कंस्ट्रक्शन के हवाले से भी इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो हम लोग बिल्कुल कंस्ट्रक्शन की भी सर्विसेज देते हैं। तो अपना घर बनवाने के लिए या बेचने के लिए किसी भी चीज़ के लिए आप नीचे दिए गए नंबर के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया।